चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद में उसकी बगल में जो बेल का आइकन है, प्लीज़ आप इसे ज़रूर प्रेस करें। साथ ही साथ ऑल पर प्रेस करें ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले। नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का हमारे YouTube चैनल पर स्वागत है। आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, जनवरी का महीना है, कड़ाके की सर्दी पड़ रही है, चिल्ला जाड़ा पड़ रहा है। इसमें अक्सर लोग बहुत ज़्यादा सर्दी से परेशान हो जाते हैं। इसमें जो है बुखार, जुखाम, खांसी, छाती में बलगम इत्यादि से आदमी बहुत परेशान होता है। और साथ ही साथ अगर जो है छाती में बलगम जो है जमा हो जाता है तो सांस लेने में बड़ी तकलीफ होती है, गले में भी बड़ी प्रॉब्लम आती है। इन सब से निजात पाने के लिए क्या किया जाए? आप जानते हैं कि आप डॉक्टर के पास जाते हैं, सिरप लाते हैं, दवाइयाँ लाते हैं, इनके विभिन्न साइड इफ़ेक्ट बड़े ही भयंकर होते हैं और ये कुछ ना कुछ शरीर पर दुष्परिणाम जरूर डालते हैं। आप अपने घर में ही साधारण तरीके से जो घरेलू आपकी जो किचन में सामान है उसी से आप जो है सब कुछ आपको मिल जाएगा। प्रारंभिक अवस्था में बिल्कुल ही आप ठीक हो जाएंगे। तो आपको करना क्या है, जो जैसे कि आपको जुकाम, खांसी है इत्यादि, ये परेशान है तो छाती में जो है बलगम जमा हो जाता है, बहुत परेशान होते हैं। तो कैसे छाती से बलगम को निकाला जाए, किस प्रकार से? बहुत से आदमी जो है खांसते हैं, खांसने में बहुत परेशानी होती है, छाती में दर्द होता है, खांसते खांसते ये लगता है छाती में जान सी निकल रही है। तो आपको आसान तरीका मैं आपको बताता हूँ जिससे आपको कोई भी परेशानी नहीं होगी और आपका छाती का बलगम भी पूरी तरह से निकल जाएंगे और आपको जो है खांसी जुकाम से और बुखार में राहत भी मिलेगी। इसके लिए आपको करना क्या है, इसके लिए मैं आपको बताता हूँ। आप जो है ये देखिए, सरसों का तेल है जो हर घर में, हर किचन में पाया जाता है। आप 1 चम्मच सरसों का, शुद्ध सरसों का तेल होना चाहिए, आप लीजिएगा। इसको हमने बॉयल में डाल दिया है और आप क्या करें, आप 1 चुटकी, तो इसके लिए आपको करना क्या है, हमने जैसा कि 1 चम्मच शुद्ध सरसों का तेल लिया है, ये हमने बॉयल में डाल दिया है। अब हम क्या करते हैं, 1 चुटकी काला नमक, ये देखिए 1 चुटकी काला नमक है, इसको हमने जो है सरसों के तेल में डाल दिया है और इसको मिला दिया है। इसको मिलाने के बाद में इस जो मिले हुए सरसों के तेल को, जिसमें जो है काला नमक मिला हुआ है, उसको हल्का सा गुनगुना करते हैं। आप इसको हल्का सा गुनगुना कर लें और सोते टाइम, शाम को खाना खाने के बाद में, सोने के पहले आप जो है इस सरसों के तेल को, जो काला नमक मिला हुआ है, इसको छाती में मल दें। अच्छी हल्की धीमी उंगली से आप इसको मल दें, धीरे धीरे गले में भी मल दें। आपको और जो है आप ओढ़ के, रजाई ओढ़ के सो जाएं और आपको बहुत ही जल्दी राहत मिलेगी। आप 2-3 दिन तक लगातार इस तरीके से आपको शाम के टाइम आप सोने से पहले मलेंगे तो निश्चित रूप से आपका जो छाती में जमा हुआ बलगम है और जो गले में जमा हुआ बलगम, वो निश्चित रूप से आसानी से निकल जाएगा। आपको जुकाम में, खांसी में बहुत ही राहत मिलेगी। आपकी सांस भी पूरी तरीके से आएगी और आपका धीरे धीरे 2-3 दिन में आपका निश्चित रूप से जुकाम, खांसी ठीक हो जाएगा। और बहुत ही अगर बलगम निकल जाता है तो आपको बहुत ही राहत मिलेगी। आप करके तो देखिए, आपको निश्चित रूप से आपको फ़ायदा मिलेगा। और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो दोस्तों में अधिक से अधिक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मैं अब मिलता हूँ अपनी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए आपको नमस्कार।